धनगढ़, ये इसमें पिछले 10,000 सालों से ये धनगढ़ समाज जंगलों में रहता है, भेड़ बकरियों को पालन पोषण करता है और उनके साथ में ही जंगलों में रहता है, पर आज तक वो अपने न्याय के लिए, अधिकार के लिए मांग कर रहा है। सर, 1 सेकेंड, अधिकारी के लिए मांग कर रहा है। अगर उन्हें उनकी जात शेड्यूल ट्राइब्स का प्रमाण पत्र देते हैं तो उनकी आने वाली पीढ़ी जो है उनका लाइफ सिक्योर हो सकती है, उनका शिक्षण में मदद हो सकती है। सर, उनको देने के लिए मैं